आज हम बना रहे हैं बहुत ही मज़ेदार से फ्राइड विंग्स। ठीक है, अच्छा फ्राइड विंग्स के लिए हमें किन किन अज्जा की ज़रूरत है। हमने विंग्स लिए हैं, सिरका है, सोया सॉस है, नमक, पेपरिका पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, बेकिंग सोडा, काली मिर्च और लहसुन पाउडर है और मैदा और कॉर्नफ्लोर है। अच्छा, हमने कितनी कितनी क्वांटिटी ली है। हमने जो है वो विंग्स लिए हैं आधा किलो। ठीक है, हमने 2 टेबलस्पून मैदा लिया है, 1 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर लिया है, 2 टीस्पून हमने लाल मिर्चों का पाउडर लिया है, 1 टीस्पून हमने भर के गार्लिक पाउडर लिया है, आधी टीस्पून काली मिर्च ली है, 2 टीस्पून हमने पेपरिका पाउडर लिया है, 1 टीस्पून हमने नमक लिया है, 1/4 टीस्पून से भी थोड़ा कम हमने बेकिंग सोडा लिया है, 2 टीस्पून भर के हमने सोया सॉस लिया है और 2 टीस्पून भर के हमने सिरका लिया है। ठीक है, अब हम इन सब चीज़ों को इसमें मिलाएंगे और इसको आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे। सारे ड्राई इंग्रेडिएंट मिला दिए। ठीक है, मैदा कॉर्नफ्लोर मिलाएंगे, अब हम इसको अच्छी तरह जो है वो विंग्स को मैरिनेट करेंगे, मिक्स करेंगे। विंग्स को जो है वो देखिए मैरिनेट कर दिया। अब हम इसको आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे। ठीक है, इतने हम आपको जो इसका सॉस तैयार करेंगे ना उसके इंग्रेडिएंट बता देते हैं। तो इसका एंड में सॉस तैयार करेंगे, उसके लिए हमें फ्रेश गार्लिक पिसा हुआ चाहिए या क्रश भी चलेगा, 2 टीस्पून। अच्छा, हमने 3 टीस्पून जो है वो इसमें केचप लिया है, 3 टीस्पून बारबेक्यू सॉस लिया है, 3 टीस्पून सिरका लिया है, 3 टीस्पून वॉस्टरशायर सॉस लिया है और 3 टीस्पून हमने ऑयस्टर सॉस लिया है। ठीक है, और हमने 3 टीस्पून इसमें ब्राउन शुगर लिए और 1 टीस्पून भर के हमने चिली फ्लेक्स यानी कुटी हुई लाल मिर्च ली। तेल गरम हो गया और हम इनको फ्राई करें। मीडियम आंच पे बनाएंगे। तेल गरम होना चाहिए, लेकिन अभी हम नहीं छुएंगे। ज़रा सा हो जाने देंगे, फिर उसके बाद इसको टर्न करेंगे। जब आप लोग बनाएंगे इंशाल्लाह ताला बहुत मज़े की बनेगी। तीन 4 मिनट कम से कम हम इसको फ्राई करेंगे। हमने इनको 2 से 3 मिनट कम से कम फ्राई किया। अब हम निकाल लेंगे। ठीक है, फिर अपना नेक्स्ट बैच डालेंगे। हमेशा जो है वो किचन टेबल के ऊपर निकालिए। अब हम जो है अपना नेक्स्ट बैच डालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ठीक है, अब ये भी हम जो है वो निकाल लेंगे। हो गया।
प्लेट में इसमें निकाल के रखें। ये रखा। अब हम तेल को एक तरफ करते हैं और अपना सॉस बनाना शुरू करते हैं। इसमें फ्राई किया उसी में से हमने ये 3 स्पून जो है वो ऑयल ले लिया। ठीक है, अब ऑयल थोड़ा सा गर्म हो जाए तो हम इसमें 2 टीस्पून क्रश्ड लहसुन डालेंगे, इसको सौते करेंगे। थोड़ा सा ब्राउन हल्का सा लहसुन यानी खुशबू आने लगे लहसुन की, फिर हम अपने सॉसेज इसमें ऐड करेंगे। हमारा लहसुन सौते हो गया। अब हम इसमें केचप, सिरका, व्हाइट विनेगर, ऑयस्टर सॉस, ब्राउन शुगर डालेंगे। अगर ब्राउन शुगर आपके पास ना हो तो आप इसमें हनी भी डाल सकते हैं। ठीक है, वोस्टरशायर सॉस, बारबेक्यू सॉस, लाल मिर्च, ब्राउन शुगर हमारी पिघल चुकी है। ठीक है, अब हम इसमें अपने विंग डालकर कोट करेंगे। आँच हमारी तेज होगी थोड़ी। सब विंग्स को हम इसमें कोट करेंगे 1-2 मिनट। अब हम इसे डिश आउट कर लेंगे। बाहर हमारे जो रेडी है, चूल्हा बंद करेंगे और डिश आउट करेंगे। कि अपने विंग्स जो है वो प्लेटर में निकाल लिया और उसके ऊपर थोड़ा सा हमने ग्रीन अनियन का पार्ट यूज़ किया है और थोड़ी सी ग्रीन चिल्ली से गार्निश किया है। ठीक है, ज़रूर बनाइएगा, बहुत बहुत मज़ेदार बनेगी, ज़रूर ट्राई कीजिए। Do subscribe to my channel. Thanks for watching and don't forget to hit the bell icon button ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। Take care. अल्लाह हाफिज़।